सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो साइला और मैं आज जा रहे टायर बदली करने। जैसे कि मैंने बोला ही था पिछले ब्लॉग में कि मेरा टायर काफ़ी दिनों से बहुत डिस्टर्ब दे रहा था, तो टायर ऑर्डर किया था तो फाइनली आ चुका है। तो चलिए चलते हैं चेंज करने। तो मैं और साइला अब निकल रहे हैं घर से, तो चलिए चलते हैं। तो फाइनली मैं और साइला मेन रोड पहुँच चुके हैं, तो निकलते हैं अब। तो चलिए अब निकलते हैं अपने मंजिल की ओर। तो जो टायर मैं अभी इंस्टॉल करने जा रहा हूँ वो MT-15 का स्टॉक टायर है, जो मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया था। जो मुझे लगभग 4100 पड़ गया था। मार्केट पे भी एक दो दुकानों पर ट्राई किया था टायर लेने का, तो MT-15 का स्टॉक टायर वहाँ पे अवेलेबल नहीं था, प्लस प्राइस भी ऑनलाइन से कुछ ज़्यादा ही था, तो मैंने ऑनलाइन ही परचेज़ कर लिया। तो बाइक में तेल भी थोड़ा कम है, तो चलिए डाल लेते हैं। तो चलिए तेल। तो आप तेल डाल रहे हैं भैया बाइक पे। तो तेल भी डाल लिया, अब चलिए टंकी बंद करते हैं, अब सीधा निकलते हैं। तो आज का मौसम भी काफ़ी अच्छा है, ठंड ठंड। तो हम जा रहे टायर चेंज करने, घर से थोड़ा दूरी है, लगभग 7-8 किलोमीटर है। ज़्यादा भी दूर नहीं है, सामने ही है। तो अब हम पहुंचने वाले हैं मिसामारी। तो मिसामारी लगभग पहुंच ही गए। तो मिसामारी पहुंच के थोड़ा दूर जाने से ही अंकल का दुकान है, टायर वाले अंकल, जहाँ हम टायर चेंज करेंगे। तो ये है मिसामारी सेंटर। मिसामारी सेंटर से थोड़ा ही आगे है हेलेम बोलने वाला जगह पे। तो अब हम पहुंचने वाले हैं। तो अब पहुंच गए हम अंकल की दुकान। बोला कि साइड वाले गैरेज पे जाके टायर खोल के लाओ, तो हम लोग ये टायर खोलने आए हैं। तो अब टायर खुलवा के भैया से फटाफट लेके जाएंगे। फाइनली नया टायर इंस्टॉल हो चुका है, तो अंकल अब हवा डाल दे रहे हैं टायर पे। तो सैला और मैं जा रहे हैं टायर लेके गैरेज पे फिटिंग करवाने। तो चलिए फिटिंग करवाते हैं फटाफट। सो फाइनली टायर फिटिंग हो चुका है, तो अब हम निकलेंगे। तो अब हम निकल दिए घर के, और देखते हैं साइला को भूख लग रहा है, बोल रहा है, तो कहीं रुक के कुछ खा के जाएंगे घर। अभी हम अंदर के रास्ते से जाएंगे, गाँव से थोड़ा घूम के। तो गाइस अभी हम लोग कावड़ी पत्थर सेंटर पहुंच गए, तो अब चलते हैं, चलिए।
लोग यहीं पे रुके हुए थे तो कुछ खा लिया और अब निकलेंगे घर की तरफ कावड़ी पत्थर से। तो फाइनली अब हम लोग मेन रोड पहुँचे, तो चलिए चलते हैं घर की तरफ गाइस। तो फाइनली आगे पहुँच गए अपने गांव के रास्ते, अब चलेंगे घर की तरफ, चलिए। गाइस अब हम लोग घर पहुंचने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।